अंधेरे जंगल में गरज चमकती है। इसकी गूंज खून से लथपथ युद्ध के मैदान में गूंजती है। नदी के पास रानी घुटने टेकती है, बेताबी से अपने बच्चे सिम्बा को छुपाती है। लकड़बग्घे घेरा बनाते हैं। उनकी परछाइयां कमजोर जोड़ी के चारों ओर खतरनाक रूप से नाचती हैं। रानी सिम्बा अपने शावक को शिकार के प्राचीन तरीकों में मार्गदर्शन करती है। वह पहरा देती है, छायाओं के खिलाफ एक भयंकर रक्षक। भले ही छोटा हो, सिम्बा में भविष्य के राजा की चिंगारी है। युवा सिम्बा लंबी घास में खरगोशों का पीछा करता है। उसकी चंचल ऊर्जा अप्रतिबंधित है। एक चीते के साथ अचानक हुई मुठभेड़ में सिम्बा की सजगता की परीक्षा होती है, क्योंकि वह बाल बाल खतरे से बच जाता है। सिम्बा पथरीली ऊंचाइयों को जीतता है। हर चढ़ाई उसके विकास और बढ़ते आत्मविश्वास को दर्शाती है। सिम्बा ध्यान से सुनता है, क्योंकि उसकी मां विनाशकारी सच्चाई बताती है। कालो ने तुम्हारे पिता को मार डाला। सिम्बा पर क्रोध की एक लहर दौड़ जाती है। उसकी मांसपेशियां तन जाती हैं। मैं उससे बदला लूंगा। सिम्बा बघीरा, राणा और भोलू के साथ प्रशिक्षण लेता है और हर गुजरते दिन के साथ मजबूत होता जाता है। सिम्बा आ रहा है। सिम्बा की बढ़ती ताकत की खबर जंगल में आग की तरह फैल गई। रात के अंधेरे में कालो और सिम्बा झरने के पास एक दूसरे का सामना करते हैं। रात की हवा उनके दहाड़ने से बिखर जाती है। एक दूसरे को चुनौती देते हुए पंजे मिलते हैं। चांद की रोशनी में एक हिंसक नृत्य। खून बहना शुरू हो जाता है। जंगल शांत हो जाता है। युद्ध के उग्र होने पर अपनी सांस रोक लेता है। सिम्बा की प्रभावशाली सिलहूट के पीछे सुनहरी चमक बिखेरते हुए सूरज उगता है। कालो पराजित होकर लेटा है। उसका शासनकाल समाप्त हो गया है। सिम्बा जंगल का सिकंदर बन गया है। सिम्बा चट्टान पर चलता है। सिम्बा दहाड़ता है। उसकी आवाज जंगल में गूंजती है। जानवर अपने राजा के सामने झुकते हैं। मैं न्याय के साथ शासन करने का वादा करता हूं। पक्षी ऊपर ऊंचाई पर उड़ते हैं।